मैं हसन शेख। मैं आज आपके लिए बकरा लाया हूँ। एक्सट्रीम क्वालिटी का मेवाती बच्चा है, 4 दांत पे, फ्रेश 4 दांत की है जानवर ने। इसकी हाइट अप्रॉक्स 36-37 इंच हाइट है और फुल एग्रेसिव जानवर है, देख सकते हैं आप लोग। इसको अगले साल के लिए भी रखना है ना, तो ये पलटी के लायक जानवर है। सिर्फ अभी 4 दांत पे फ्रेश है ये जानवर, देख लो 4 दांत पे जानवर एकदम फ्रेश। अप्रॉक्स 4 दांत रिसेंटली लगाया, वो भी उसने तोड़ा नहीं है। माशाल्लाह अगले साल के लिए बहुत अच्छा जानवर है ये। अभी 85 kg वेट पे। इंशाल्लाह जो भी रहेगा, लिंक मेरा नंबर आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।